नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे मैंगो केक। इसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का मैंगो लिया है। करीब 200 ग्राम के आसपास इसका वज़न होगा। आधा कप शक्कर, 1.5 कप मैदा, आधा कप पिसी हुई शक्कर, 1 कप दूध, 1/4 कप रिफाइंड ऑयल, वनीला एसेंस की कुछ बूंदें और 1.5 कप बेकिंग सोडा। मैंने यहाँ रिफ़ाइंड ऑयल लिया है, लेकिन आप चाहें तो रिफ़ाइंड ऑयल की जगह बटर भी ले सकते हैं या घी भी ले सकते हैं।
आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आप भी बना कर दीजिए, देखिए कि ये केक कैसा बना है। आई होप आपको भी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी।